अगर आपको भी माइग्रेन है, साइनस प्रॉब्लम है, बार बार कोल्ड कप होता है, तो इसका परमानेंट सॉल्यूशन है जलनेती। है एवरीवन, एपिसोड नंबर 6 में आपका स्वागत है। जलनेती करने के लिए जलनेती पोट, ल्यूकवार्म वाटर और सोल्ट लेना है और ध्यान रहे हमारा वाटर ज्यादा गर्म ना हो। जलनेती प्रोसेस नोस्ट्रिल के द्वारा की जाती है। ध्यान रहे हमें पहले उसी नोस्ट्रिल से करना हो जो नोस्ट्रिल कंफर्टेबल हो, उसके बाद हमें सेकेंड नोस्ट्रिल से करनी है एंड जब तक करनी है जब तक पोट का पानी खत्म ना हो। प्रोसेस खत्म होने के बाद हमें ये ध्यान रखना है कि नोस्ट्रिल में पानी जमा ना हो। उसके लिए हम कपालभाति कर सकते हैं या फिर हम स्लाइड वेंट पोजीशन होके वाटर को निकाल सकते हैं। नाक के द्वारा निकालना है, मुंह से सांस लेना है। एंड वीडियो आपको पसंद आया हो तो गाइस लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। बाय गाइस।